નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો સર્વ પ્રકારની સિદ્ધિ આપનાર શ્રી સિદ્ધિ વિનાયકજીના શ્રીચરણોમાં કોટિ કોટી વંદન વિદ્યા આપનાર મા સરસ્વતીના શ્રીચરણોમાં કોટિ કોટી વંદનની સાથે આજે આપણે હિન્દી પ્રશ્નપત્ર બે જેનો વિભાગ એ એનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરીશું બધા જ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું મારા આ વિડીયોમાં હાર્દિક સ્વાગત છે સૌથી પહેલાં આપેલું છે નીચે દે ગયે વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચૂનકર ઉત્તર લીખીએ એક ગોપીકો પ્રસાદજી કવિતા કોણ સમજાને વાલા થા અહીંયા થોડીક ભૂલ છે ગોપીકો પ્રસાદજી કી કવિતા કોણ સમજાને તો અવિના સ બીજું ઘાયલ હિરણ કો દૂધ કિસને પીલા યા તો કાલિદાસ ને માલતી કી આવાજ સુન કર ખાલી જગ્યા કી ચાલ મેં તેજી આ ગઈ તો બિંદુ त्यारगढ़ सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए त्रण से मार्क चौथों खाली जगह ने अपने हिस्से की पुड़िया काकी के लिए बचा कर रखी थी तो लाड ली सुधा कुलकर्णी को साक्षात्कार के लिए खाली जगह बुलाया गया तो पू લેખક કે મતાનુસાર ખાલી જગ્યા પ્રજાને જીવનકી સમસ્યાઓ કો ઠીક સે સમજા થા તો ચીની ત્યાર પછી આગળ છે વાક્યાંશ ચૂનકર પૂરા વાક્ય ફિરસે લીખીએ કે વાક્ય પૂર્તિ જેને આપણે કહીએ એમાં વિદ્યાર્થી મિત્રો वाक्य લખી અને પછી તમે ઉત્તર લખો તો વધારે સારું રીય કારણ કે ત્યારે જ વાક્ય પૂર્ણ થયું કેવાય મનુષ્ય અંદર સે તબ તક અમર થા જબ તક ક પૈસો કી ખોજ નહીં હુઈ થી આઠમો છે ઉજયની કે રાજ્ય સભા કે સભી લોગ કાલિદાસ કો જાનતે تھے ક્યોકી કાલિદાસને ઋતુ સંહાર કી રચના કી હતી જો ઓપ્શન પણ કેવા આપેલા છે ઋતુ સંહાર ગીત સંહાર નાટ્ય સંહાર આપને સંહાર યાદ હોય પણ ઋતુ યાદ ન હોય તો શું થાય એટલે વાંચી ત્યારે વ્યવસ્થિત વાંચન કરવાનું પ્રશ્ન નવ પંડિત સાદીરામ કી અલમારી મેં ક હિન્દી અંગ્રેજી ઓર બંગલા કી पत्रिकाएं थी निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए किसने अपनी सारी संपत्ति भतीजे के नाम लिख दी थी बुढ़ी काकी ने अपनी सारी संपत्ति भतीजे के नाम लिख दी थी अग्न पोम्पी नगर के खंडहर के नरकंकाल के हाथ में ક્યાં થા નગર કે ખંડહર કે કંકાલ કે હાથ મે સોના થા ત્યાર પછી દો તિન વાક્યમાં ઉત્તર આપવાનો છે કોઈ પણ બે જ લખવાના હોય બે આપેલા હોય છે એમાંથી એક જ લખવાનો હોય છે તો જે વ્યવસ્થિત આવડે તેની પસંદગી કરવી દંતુલ લા નહીં પણ દંતુલ मल्लिका के घर कैसे पहुंचा? तो दंतुल उज्जैनी राज्य का राजपुरुष था उसके बाण से एक हिरण सावक घायल हुआ था घायल हिरण सावक अपनी जान बचाने के लिए कालिदास की गोद में आ गया था कालिदास उसे लेकर मल्लिका के घर आ गए थे रास्ते में हिरण सावक के ટપકતે ખૂન કોચ અથવા આપેલો છે અંતિમ સમય બિસ્મિલ આપને માર માંગતે હૈ નહી પણ અપની અંતિમ સમય કે बिस्मिल अपनी माँ से यह वरदान मांगते हैं कि वे उन्हें ऐसा वर दे कि अंतिम समय भी उनका हृदय किसी प्रकार विचलित न हो और वे माँ के चरण कमलों को प्रणाम कर परमात्मा का स्मरण करते हुए शरीर त्याग कर सके अगर आपेलो जी निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर चार पाँच वाक्यों में दीजिए देश को कैसे नागरिकों की आवश्यकता है और क्यों किसी भी देश की उन्नति उसके गुणी परिश्रमी निष्ठावान जिम्मेदार उदार तथा विवेकशील नागरिकों पर आधारित होती है हमारे देश को ऐसे सच्चा और ईमानदार नागरिकों की आवश्यकता है जिनकी कथनी और करनी में अंतर न हो वे जो काम ले उसे निष्ठापूर्वक संपन्न करें साथ ही उन्हें दूसरों के प्रति अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास होना जरूरी है प्रत्येक नागरिक को जो श्रम का महत्व समझना चाहिए और यह बात मानकर चलना चाहिए कि संसार में कठिन परिश्रम के बिना कभी किसी को कुछ नहीं मिलता है संसार में जो भी बड़े हुए हैं वे सब अचल परिश्रमी कर रहे हैं देश को अचल परिश्रम करने वाले नागरिकों की आवश्यकता है इसके अलावा नागरिकों में उदारता का गुण होना भी आवश्यक है उनमें नवयुवकों को मार्ग बढ़ाने की उदारता होनी चाहिए वे लोगों की काम सीखने के सीखने में मदद करें लोग ऐसे हो जो अपने गुण अपनी कला लोगों को देने में संकोच न करें देश को ऐसे ही कर्मठ और उदार नागरिकों की आवश्यकता है अथवा मापेलोचे डंकन वनस्पति शास्त्र का महापंडित कैसे बना डंकन स्कॉटलैंड में रहने वाले एक गरीब बुनकर का पुत्र था वह अनपढ़ अशक्त कुबड़ा तथा कंगाल परिवार से था उसे बच्चे चिढ़ाते थे वह डोर चराने का काम करता था और उसका मालिक बहुत अत्याचार भी करता था सोलह साल की उम्र में उसने मूल अक्षर सीखना शुरू किया था फिर वह जल्दी जल्दी पढ़ना लिखना सीखता गया जंगल में घूमने के कारण उसे पहले से ही वनस्पतियों की जानकारी थी उसने वनस्पति शास्त्र का ग्रंथ खरीदकर वनस्पति शास्त्र का गहरा अध्ययन किया और इस विषय पर इस विषय का महापंडित बन गया विद्यार्थी मित्रों मार आ वीडियो ने लाइक करजो चैनल ने सब्सक्राइब करजो ने तुम्हारा साथी मित्रों ने अवश्य शेयर करजो यार पी आशय स्पष्ट कीजिए हम क्यों ऐसी चीज खाए जो सबको नहीं मिलती इसी से तो चोरी की भावना को जन्म मिलता है मनुष्य का स्वभाव है कि वह किसी व्यक्ति को किसी वस्तु का इस्तेमाल करते हुए देखता है तो उसे पाने की उसकी भी इच्छा हो जाती है यदि वह वस्तु उसे उपलब्ध नहीं होती तो वह चोरी से उसे प्राप्त करने में भी नहीं हिचकता इसलिए जब तक सब चीज़ें सबको नहीं मिलती चोरी बंद नहीं हो सकती चोरी की भावना पनपने न देना का एक उपाय यह है कि लोगों को ऐसी चीज़ों का उपयोग करने से ही बचना चाहिए जो सबको उपलब्ध नहीं हो पाती है अथवा मेलो तुम्हारे लिए प्रश्न अधिकार का है उसके लिए संवेदना का है शिकारी व्यक्ति और किसी की जान बचाने वाले दोनों में बहुत फर्क होता है शिकारी को शिकार करके किसी के प्राण लेने में कोई झिझक नहीं होती बल्कि वह उसे अपनी बहादुरी और मनोरंजन के रूप में देखता है वह शिकार करना अपना शेक नहीं परंतु तो शोक मानता है और शिकार पर अपना अधिकार मानता है पर संवेदनशील व्यक्ति का हृदय किसी घायल प्राणी को देखकर द्रवित हो उठता है यह उसका प्राण बचाने वाला व्यक्ति प्राण लेने पर खुश होता है जबकि संवेदनशील व्यक्ति किसी की जान बचाकर खुश होता है यदि कोई किसी को प्राण दे नहीं सकता है तो उसे किसी का प्राण लेने का भी अधिकार नहीं है विद्यार्थी मित्रों तरह अभिप्राय ते कमेंट बॉक्स में अवश्य जनाओ।